हेलो दोस्तों आज मेरी 16 तारीख में टाइपिंग थी जीसी रामपुर में। तो आज मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा आपके साथ कि वहाँ पे क्या क्या हुआ और मेरी टाइपिंग कैसी रही। तो इसके बारे में कुछ जानकारी दूंगा आपको कि आपको क्या क्या गलतियाँ नहीं करनी चाहिए जिससे कि आपकी टाइपिंग क्वालिफाई हो जाए। तो दोस्तों हमारी टाइपिंग का समय जो है सुबह 7 बजे इन्होंने दिया था, लेकिन हम 6 बजे ही सेंटर पे पहुंच गए थे। तो इन्होंने 6:30 बजे तक एंट्री करवा ली। एंट्री करवाने के बाद ये गेट पे आपसे आधार कार्ड और आपका एडमिट कार्ड और ये सब चेक करेंगे। गेट पे तो केवल यही चेक होगा आपका। बाकी जब आप अंदर जाएंगे, अंदर जाने के बाद हमें कम से कम आधा पौन घंटा इन्होंने बैठा के रखा। उसके बाद इनके पास एक लिस्ट थी, उससे उसे वेरीफाई करने के बाद और जो है हमारा वेरिफिकेशन हुआ एडमिट कार्ड और आधार कार्ड से। और एक फ़ोटो इन्होंने लगवाया था, अलग से एक फॉर्म भरवाया था जिसमें आपसे पूछेंगे कि आप कौन सी हिंदी की करेंगे टाइपिंग या इंग्लिश की करेंगे। आपका नाम वाम लिखा जाएगा, फादर्स नेम, आपकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह लिखी जाएगी। उसके बाद जो है हम लोगों को फिर 5-10 मिनट वेट करवाने के बाद फिर टाइपिंग सेंटर पे ले गए, जहाँ इन्होंने अपना वो बनवा रखा था, जहाँ पे इन्होंने अपना सिस्टम वगैरह रखे हुए थे इनके। तो वहाँ पे हमें ले गए ये लोग। फिर वहाँ ले जाने के बाद हमसे मोबाइल और जितने भी गैजेट्स वगैरह थे वो हमसे सब इन्होंने जमा करवा लिए, बैग में रखवा लिए। हमें अंदर केवल एडमिट कार्ड और पेन के साथ अंदर जाना था। तो हम अंदर चले गए। अंदर जाने के बाद जो वहाँ के जो सीनियर्स वगैरह थे तो उन्होंने हमें बताया जो रूल्स वगैरह हैं टाइपिंग के, कि कैसे कैसे गलती काउंट होती हैं, क्या क्या होता है। तो वो तो शायद सभी लोग जानते ही होंगे कि 35 जो है वर्ड पर मिनट की जो है स्पीड तो चाहिए ही। बाकी 5% गलतियाँ वहाँ पे जो है माफ़ है। तो ये सब चीज़ें तो पता ही थी हम लोगों को। फिर एक वर्ड के बाद एक जो पेनल्टी, जो 5% के बाद जो पेनल्टी लगती है वो एक वर्ड के हिसाब से एक जो है 10 वर्ड काउंट होते हैं। यानी कि आपकी 1%, जैसे 36 की स्पीड आ रही है, 37 की स्पीड आ रही है, तो एक वर्ड से जो है आपकी 37 की स्पीड 36 की रह जाएगी। इसी करके मतलब 10 वर्ड कट जाते हैं केवल एक गलती करने से पेनल्टी के तौर पे। तो ये सब चीज़ें तो पता थी, लेकिन जब हमारी टाइपिंग शुरू हुई तो टाइपिंग शुरू करने के बाद हम लोग जो है जब हमारी टाइपिंग शुरू हुई तो हम 50 बच्चों का बैच था हमारा। तो 50 बच्चों में जब हमने टाइपिंग देनी शुरू करी तो 50 बच्चों में ये समझ लो 10 मिनट जो होते हैं ना, 10 मिनट कब निकल गए पता नहीं चला। और तो चल रही थी हमारी, शुरू में टाइपिंग सही हुई, लेकिन बीच बीच में जो है गलतियां भी होती रहीं। तो जब हमारा रिजल्ट वगैरह आया तो मेरा नोट क्वालिफाइड है, मतलब मेरा जो है टाइपिंग क्वालिफाई नहीं हो पाई। तो दोस्तों मैं आपसे केवल ये शेयर करना चाहता हूँ कि स्पीड तो निकल रही है, वहाँ पर मेरी भी स्पीड सही थी, लेकिन एक बात बस ध्यान रखने वाली बात है कि आप एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए। एक अगर आपकी एक गलती हो रही तो 10 वर्ड जा रहे हैं, यानी एक की स्पीड आपकी कम हो रही है। बस एक्यूरेसी ही मेन है, और किसी चीज़ पे ध्यान ही नहीं देना। और दूसरी बात, ये जो टेस्ट है ना, ये स्पीड का टेस्ट नहीं है, ये आपके पेशेंस का टेस्ट है कि आप वहाँ जाके नर्वस तो नहीं हो रहे, आप होपलेस तो नहीं हो रहे, आपकी उंगलियां कपकपा तो नहीं रही। आप जो है क्या नाम उसका, आप जब आप नर्वस होते हैं, होपलेस होते हैं, तो आप ऑटोमेटिक गलतियां करते हैं। तो जितने भी भाइयों की आगे टाइपिंग है, तो मेरी आपसे जो है यही दरख्वास्त रहेगी कि आप जो है वहाँ जाकर होपलेस ना होएं और एक्यूरेसी पे ध्यान दें, बस गलती पे ध्यान दें। और एक बात ध्यान रखना,
जो भी टेस्ट देने जा रहा है। अगर जिसकी टाइप निकल गई उसकी नौकरी पक्की है सीआरपीएफ में, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, ये बात ध्यान रखना। तो इसको देख के सोच समझ के ही टाइपिंग देना, सीरियसली लेकर टाइपिंग देना, सीरियस होकर टाइपिंग देना। क्योंकि टाइपिंग होते ही नौकरी के चांस आपके ऐसा लगता है कि, क्योंकि बच्चे ही पास नहीं हो रहे। हमारे 50 के बैच में 2 बच्चे पास हुए हैं। अब आप हिसाब लगाइए, 50 बच्चों के बैच में 2 बच्चे केवल निकले हैं जिनकी टाइपिंग क्वालिफाइड है, बाकी सारे नॉट क्वालिफाइड हैं। तो आप एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए, बस केवल एक्यूरेसी पे, उस पर काम करिए। ठीक है, फिर मुझे केवल आपको इतनी ही यही चीज़ें शेयर करनी थी। ठीक है, धन्यवाद।